अस्सलामुअलैकुम वी आर बैक अनदर अमेजिंग व्लॉग। तो यार आप लोग कैसे, उम्मीद करता हूँ सब मेरे बहन भाई ठीक होंगे, आपका भाई भी ठीक है। अगर आपने अपने भाई के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से कर दें यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब। तो धूप है, ब्लू ब्लू क्लाउड्स भी है, बारिश का सीन भी है। तो मैं आज अब दोस्त के लिए बनाने लगा हूँ मैंगो शेक। मैंने कहा ऊपर जाके छत पे इंट्रो कर लूँ, तो बस बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं नीचे। ठीक है, हम जा रहे हैं नीचे। और ये एंजॉय देखो भाई अभी हम किचन में आ गए। मैंगो काटेंगे, ये है मैंगो और दूध भी है, ये काटेंगे फिर जूस बनाते हैं इन दोनों का। भाई मैंगो की खाल उतार लिए, अब इसको काट के जूसर में डालते हैं। गाइस मैंगो काट लिए, मैंगो डालते हैं जूसर में। तो इसमें डाल लिया जूसर में, अभी दूध डालते हैं। दूध भी डाल दिया, अभी चीनी डालते हैं। चीनी डाल दिए, अभी लगाने लगे हैं बटन। 1 2 3। इसमें हमने बर्फ़ डाली है, थोड़ा सा शेक हो गया। बर्फ़ डालते हैं, थोड़ा ठंडा भी हो जाए। हो गया भाई शेक रेडी मिनटों में। भाई अभी हम आ गए कमरे में। आमिर अली ब्रो, सो गए हो क्या? मैंने आपके लिए शेक बना के लेके आया हूँ ब्रो। मेहरबानी। गर्मी है, मैंने कहा दोस्त को गर्मी लग रही होगी, 2 शेक बनाए, थोड़ा पिए। ठीक है ना, चलो पियो, फिर टेस्ट करके बताओ कैसा बना है। निकालो निकालो। टेस्ट करके बताओ कैसा बना है। हाँ जी, आप टेस्ट करके बताओ। माशाल्लाह ज़बरदस्त। सही है, ठंडा है। जी जी। चलो भाई हम शेक पिए, मज़े लें, फिर आप लोगों से मिलते हैं कुछ देर के बाद। भाई अभी मैं टेस्ट करने लगा हूँ। सही है भाई, सही है, अच्छा बना है। कैसे ना अमीर अली? जी जी ज़बरदस्त। भाई अभी हम जा रहे हैं फुटबॉल पे। ठीक है, अमीर अली के साथ और काफ़ी दोस्त हैं, वहाँ पे जाके फुटबॉल खेलेंगे। अभी हम जा रहे हैं। जी गाइस, वो बाहर दोस्त आया हुआ है। ठीक है, शायद इसके साथ ब्लॉग बना हुआ है। दोस्त की कॉल भी आई हुई है, ये चेक करें उसकी, वो कट हो गई। अब चलते हैं, वो बाहर आया हुआ है। चलो जी गाइस, मैंने कहा था कि मैं जा रहा हूँ बाहर, दोस्त ठहरा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम शायद भाई। सलाम, कैसे हैं आप भाई? तबीयत से ठीक है? तबीयत से ठीक है, ठीक ठाक, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। और सुनाओ, खैरियत है? ठीक है। ये किसको लेके आए हो जी? ये जिमी। क्या कह रहे थे? जरा वॉक पे लेने आया था और स्पेशल आपके लिए स्टिंग लाया हूँ। ओए ओए, मेरी फेवरेट ड्रिंक जिमी। आपकी फेवरेट चीज़ भी लाया हूँ और इंशाल्लाह बताया करें, मैंने कहा थोड़ा सा अमजद भाई से मुलाकात भी हो जाए। हाँ यार, वो उस दिन से नहीं मिले जब से व्लॉग बनाया था ना, उस टाइम के बाद अभी मिल रहे हैं, तो मैंने कहा व्लॉग ही बना लें। ठीक है ना। फेवरेट चीज़ भी आपकी लाया हूँ, इंशाल्लाह खैर करे। हमने कहा है कि आज थोड़ा सा टाइम मिला है, हम ज़रा दोस्त मिल लें। हाँ यार, मैंने कहा थोड़ा इसके साथ टाइम गुजारूँ, क्योंकि आज मतलब कि आज 19 तारीख, रात को 20 तारीख हो जाएगी। ये डेट चेंज होगी, तो आज है फीफा वर्ल्ड कप का फाइनल भी है, तो वो भी मैंने कहा बस थोड़ा बहुत वहाँ कर लूँ, इसके साथ घूमूँ, फिर मतलब कि जाके वर्ल्ड कप का फाइनल देखना, ऐसे ना। हाँ जी। ये जिमी को कितना टाइम हो गया आपके साथ? ये तकरीबन 2 साल हो गए मेरे साथ। इसको हो गए हैं 2 साल और इससे पहले 3 साल इसको हो गए। ये ऐसा लगा ले कि अब अगले महीने में ये भाई जिमी है, इसका मुंह चेक करो, चेक करो। ये हमारा क्लोज जिम। चलो भाई, इसके साथ थोड़ा मिल के मतलब कि आगे जाके जो इससे बातें करनी है फिर करते हैं। ओके जी गाइस, अभी हम करते हैं अलविदा अपने दोस्त को। ठीक है भाई, वालेकुम सलाम। कैसे हैं भाई? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हाफिज़। ठीक है भाई, मिलते हैं, फिर कल मिलते हैं। ओके जिमी, खुदा हाफिज़। ओके शायद अल्लाह हाफिज़। भाई अभी उसको अलविदा करके आया हूँ। ठीक है, मतलब खुदा हाफिज़ करके। ये चेक करें यार, ये DHA का व्यू इन्होंने चेंज कर दिया है। कि पहले लगी हुई थी वो लाइटें, कौन सी लाइटें? हाँ, पहले लगी हुई थी येलो लाइट, अभी इन्होंने चेंज कर दिया है। ठीक है, ये इसका व्यू है, आप इस तरीके से चेक। तो अभी हम घर जा रहे हैं, जाके फीफा का फाइनल देखते हैं भाई। घर जा रहे हैं बस। भाई अभी तक जो है ना, स्पेन बहुत अच्छी अटैकिंग कर रहा है। ठीक है ना,
स्पेन की अटैकिंग और पासिंग अभी तक सही है। देखते हैं, हमारा सपोर्ट तो स्पेन को है, बस दुआ करें स्पेन जीते। आप ये चेक करें, ये देखें चल रहा है, मोबाइल पे देख रहे हैं आप जी भाई। फीफा का वर्ल्ड कप देख लिया फाइनल, ठीक है। अभी जो मेसी के फ़ैन है वो तो बस गए, ठीक है। मेसी लुल्लू हो गया भाई, हम रोनाल्डो के फ़ैन हैं भाई, हम रोनाल्डो के फ़ैन हैं। हमारा सीन ये था, हमारा सपोर्ट भी जिसको हमने वर्ल्ड कप में सपोर्ट किया है वो टीम बाहर हो गई। ये पहली टीम है जिसको हमने मतलब सपोर्ट किया, इसने फाइनल जीता। लेकिन भाई मतलब कि स्पेन वालों ने बहुत अच्छा खेला है, ठीक है। हम उसको मुबारकबाद पेश करते हैं कि उन्होंने जीती है वर्ल्ड कप बहुत मेहनत करके। लामिन यमाल गुड बॉय जी भाई। इधर करते हैं हम अपने व्लॉग का एंड। उम्मीद है कि आज का जो व्लॉग है आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन पर प्रेस करते हुए जाएं, ठीक है। इस्लाम जिंदाबाद, पाकिस्तान पैदा। गुड बाय।